हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है न्यूक्लियर रिएक्टर 2020 यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है राजेश पासवान और आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, मतलब इस पे तो बात होनी ही चाहिए। ठीक है, वो है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के बारे में, जो हमारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है ना, उनके बारे में है। तो वहाँ पर क्या 7 अमेजिंग चीज़ें हैं वहाँ के कल्चर और वहाँ के लोगों के बारे में, इस पे एक वीडियो है, तो उसी पे हम एक्शन देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पर शुरू करने से पहले, अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम से पहुंचती रहे। चलिए अब शुरू करते हैं बिना देर करते हुए टॉपिक। सेवन अमेजिंग थिंग्स अबाउट When I mention Northeast Indian, what is the first thing that comes to your mind? They are cute. Fair color. Eyes. They are cool. Masti. They are sweet. Bamboo. They have lovely skin. They are cute. They are sexy. And they are very soft-hearted too. They look nice. Color. Trustworthy people. Really like their hair, their skin. They are cool. They have a way of carrying they themselves. Have the yeah. Best sense of dressing sense. Yeah. Yeah. They are good by nature. वो तो है. Let me tell you 7 amazing things about Northeast Indian. Here we go. Northeast Indians are very rich traditionally and culturally. According to 1971 census, there are 220 ethnic groups with 220 languages spoken in different parts of Northeast India. In addition to that, each ethnic group has their own culture, attire, folk songs and folklores. Those people who embrace their culture and they don't forget it. I think they're one of those people. Mekhla Chadar. Mekhla Chadar. What is Mekhla Chadar? This is their, I think their craft is special. Unka culture bahut acha hai. Mujhe unka culture pasand hai. I think their culture is very unique to them. Although Northeast India constitutes only about 3.7% of the total Indian populations, they have a major contributions in the field of sports. As a child growing up in Northeast, you are naturally motivated to participate in sports from a young age. They believe that sports leads to the overall development of their youth. On a serious note, यहाँ के लोग इतने अच्छे हैं, जगह इतनी सुंदर है, फिर भी traditional media इन्हें क्यों neglect करता है? Northeast India, with multiplicity of tribes and culture, is a paradise for musician and music lovers. This is a reason where music, whether devotional, recreational, or folk songs, plays an important part in the day-to-day life of the people. It is very common to see musical instruments, whether it be guitar, keyboard, flute, or dotora, in almost all the rural and urban homes. Northeast Indians are also a die-hard fan of Western music. No doubt, Shillong is called the rock capital of India. वो लोग बहुत मॉडर्न होते हैं, वो लोग का कपड़ा जो वो लोग पहनते हैं वो मैंने अच्छे अच्छे को नहीं देखा है। वो लोग बहुत फैशनेबल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा। और वो लोग का लड़की लोगों का हेयर तो मतलब बोलने का नहीं है कुछ। Fashions is a language which tells story about the persons who wear it. It is an expression of one personality. Though Northeast India has no metro cities, Northeast men and women have always been inclined towards fashions. Northeast Indians carry themselves well in physical appearance and attractions with whatever they wear. They are highly fashionable and presentable. They are very stylish and they are very sophisticated, I feel. They usually pretty and वो उनका ड्रेसिंग
Northeast Indian has done another commendable job when it comes to education. States like Tripura, Mizoram, Nagaland and Manipur are in the top list of the country's literacy rate. Overall, the literacy rate of Northeastern region is higher than the national average of 74%. They're so cool and their ornaments are ultimate. I think their nature and their clothing sense. Northeast people are humble, honest and hardworking. When I say this, I'm not exaggerating or bragging about my reason, but it is who we are and what our society is. In addition to this, they also have high survival skills. Northeast people can adapt to both the rural and urban environment. ये बहुत अच्छा पॉइंट था। The Northeastern people are the most liberal people in the country who don't stick too much to the conservative strict Indian culture. Women in the Northeastern region enjoy a higher status compared to the counterparts in the race of the country. Northeastern women are not restricted to the four walls of their house. Their voice are important in the decision making of the family. Northeast region is also declared dowry free region. Fact be told, there is a community in Northeast called the Khasi tribe in Meghalaya where the youngest daughter of the family inherits the entire family's property. There is also a women market in Manipur called the Ima Bazaar, which is the biggest women market in the world. My dear mainland brothers and sisters, try making friends with Northeast people and they will forever leave a print of memory in your heart. Thanks for watching our channel and don't forget to like, share and subscribe to learn more amazing stories about Northeast India. See you again in the next video. मतलब नॉर्थ ईस्टर्न पीपल सुंदर तो बहुत होते हैं, वो तो है, मतलब वो कहीं से भी, मतलब इंडिया में ना थोड़ा क्रेज रहता है कोरियन पीपल्स, मतलब कोरियन जो गर्ल्स होती हैं वो, या फिर जापानीज़ जो गर्ल होती हैं उन्हें कुछ इंडियन, मतलब मेरे दोस्त तो है कुछ जो बहुत क्यूट मानते हैं उन्हें, क्योंकि होती हैं वो नो डाउट, पर हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो गर्ल्स हैं वो भी बहुत प्यूटी होती हैं और उनके, जैसा कि वीडियो में कुछ लोगों ने बोला कि उनकी स्किन वो बहुत ज़्यादा फैशनेबल होती हैं, वो तो है फैशनेबल में तो उनका मतलब जवाब ही नहीं है, ऊपर से वो थोड़ा वहाँ पर वेस्टर्न कल्चर थोड़ा ज़्यादा दिखता है, इस करके वो थोड़ी वो फैशनेबल भी ज़्यादा होती हैं और मतलब वहाँ पर जो है ना, मतलब वहाँ की जो लोग होते हैं वो वेस्टर्न म्यूज़िक ज़्यादा पसंद करते हैं और इसलिए उनका जो फैशन का सेंस है वो भी बहुत अच्छा होता है। मतलब नॉर्थ ईस्ट बहुत खूबसूरत जगह भी है, वहाँ के लोग भी बहुत अच्छे होते हैं। मेरा तो सही में बहुत मानना है कि मैं नॉर्थ ईस्ट में घूमूं या वहाँ सेटल ही हो जाऊं, मुझे तो लिटरली बड़ा पसंद है। पर एक बात है ना, मेरा कभी कभी ना मुझे बहुत बुरा लगता है कि जो कभी कभी ना नॉर्थ ईस्टर्न के साथ थोड़ी डिस्क्रिमिनेशन होती है ना, क्योंकि नॉर्थ ईस्टर्न जो लोग होते हैं उनकी लुक थोड़ी ना, मतलब ये जापानीज़ या फिर चाइनीज़ या फिर फिलिपिन जैसी होती हैं। आई थिंक उनकी कुछ हिस्ट्री भी है कि मतलब उनके जो पूर्वज थे, एंकेस्टर्स थे, वो भी वहीं के थे, फिर वो माइग्रेट होके नॉर्थ ईस्ट आए, शायद कुछ ऐसा उनका हिस्ट्री है। तो जो भी है, अब वो इंडियन है, ठीक है, वो यहीं पर रह रहे हैं, हज़ारों सालों से उनकी हिस्ट्री यहाँ से है, तो वो इंडियन है, तो उनके साथ ना बिल्कुल भी हमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहिए। मुझे से मैं लिटरली बहुत बुरा लगता है जब मैं सुनता हूँ कि किसी ने नॉर्थ ईस्ट के साथ ना, यहाँ मेनलैंड इंडिया में यानी दिल्ली मुंबई ये वाला जो एरिया है, यहाँ पर मतलब उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हुआ या फिर उनको चाइनीज़ समझा गया या फिर उनको इंडियन मानने से ही इनकार कर दिया, भाई बहुत गलत होता है यार,
सही में कितना बुरा लगता होगा कि तुम अपने ही देश में तुम्हें प्रूफ करना पड़ रहा है कि तुम इंडियन हो, हैं? मतलब मुझे लिटरली कोई ऐसा केस मेरे सामने हुआ और कोई नॉर्थ ईस्टर्न पीपल के साथ ऐसा बिहेव कर रहा हो, भाई मेरे ख्याल से तो मुझे इतना गुस्सा आया कि मैं तो पीट दूंगा उस बंदे को, सही बता रहा हूँ। मतलब सही में यार, इतनी अच्छी स्टेट है, वहाँ पर इतने जो पढ़े लिखे लोग हैं, और हमें तो खुश होना चाहिए भाई, हमारे इंडिया में कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है। मतलब आप लद्दाख की तरफ चल जाओ, आपको अलग ही कल्चर मिलेगा, साउथ में चल जाओ अलग कल्चर मिलेगा, अब ये अंडमान निकोबार में चल जाओ वहाँ पर भी अलग है, और नॉर्थ ईस्ट में तो है ही, इवन कुछ अफ्रीकन ओरिजिन के लोग भी इंडिया में रहते हैं जो कि मुगलों के टाइम पे आए थे, ठीक है। एक वीडियो मैं उन पे भी जरूर जो है बना दूंगा, क्योंकि बहुत से इंडियंस को नहीं पता है कि इंडिया में अफ्रीकन ओरिजिन के लोग भी रहते हैं, और उनका मतलब वो अब इंडियन है क्योंकि उनका जन्म यहाँ पर हुआ और वो कई सौ सालों से जो है इंडिया में है, पर उनकी लुक अभी भी अफ्रीका के लोगों जैसे ही होती है। तो एक्चुअली क्या है ना, थोड़ा सा पहचाने में गलती तो हो ही जाती है क्योंकि उनकी लुक थोड़ी अफ्रीका जैसी है और इनकी लुक थोड़ी जो नॉर्थ ईस्टर्न के पीपल हैं, मतलब उनकी लुक थोड़ी जो है चाइनीज़ या फिर जापानीज़ या फिर जो है मतलब उस तरह की जो कंट्रीज हैं उस तरफ की, मतलब उनके जैसी है, पर फिर भी अगर वो आपको बोल रहा है कि वो इंडियन है तो मान लो ना। और वैसे अगर वो इंडियन नहीं भी है, दुनिया में कहीं से भी है, फिर भी आपको बिना बात के उस बंदे को इंसल्ट करने का राइट तो मिलता ही नहीं है। क्यों करोगे भाई इंसल्ट, अगर वो चाहे इंडियन है भी चाहे नहीं है, तुम्हारे देश में आया है ना, मेहमान है तुम्हारा भाई, अच्छे से ट्रीट करो तुम। तो इसी नोट पे वीडियो को ख़त्म करते हैं, और नॉर्थ ईस्टर्न लोगों के लिए मेरे दिल में बहुत प्यार है, और कोई अगर मेरी वीडियो अभी या बाद में कभी ये वीडियो देख रहा हो और नॉर्थ ईस्ट का हो, गाइस आई लव यू, इसमें मुझे तुम्हारे लिए तो बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट कॉर्नर है मेरे लिए, ठीक है। जब भी मैं आऊँगा वहाँ पर तो ऑब्वियसली बात घूमूंगा, सही है ना। इसलिए मेरे सब्सक्राइबर काउंट जो है वो प्लीज़ बढ़ाइए ताकि मैं भी नॉर्थ ईस्ट जाऊँ और वहाँ से आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेके आऊँ, ताकि आपको मालूम पड़े कि लोग वहाँ के लोग कितने अच्छे हैं। और इसी नोट पे वीडियो को ख़त्म करते हैं, बाय बाय।